नहीं मना करता ये पुरिया मत खाओ तो देखो खांसी ना तुम्हारी बंद होती है तुम्हारा बहुत दुखी है तुम बताए का है तुम नखा करता जे खांसी तुम्हें बेर बेर आवती हां तो होश ना तुम घर के गेहूं है अबे साले गेहूं गेहूं तो बढ़िया है जब लागत पानी लगे का है गो जो पुरिया उरिया बंद करो तो खांसी तुम्हारी ठीक हुई ठीक है। अरे खांसी जाऊ तो कहां आई जनाब जल्दी बोल आवती ना आएगी खांसी के मारे अरे भाई तुझे ये तो क्या चले गए आई कई को जो आदमी के चलोगे पता तो नहीं चलती आज मुआ का करना के जी मुआ कैसे पहुंच गए जो आदमी हमें तो परेशान है कुछ बुझो ना सब जी हिया तो का करते बैठे चलो जल्दी चलो हिया तो हिया रुका मुआ आते थे चलो जल्दी के चले गए भाई तुझे ये तो इनके चले गए मतलब इनके खाते के मारे बहुत दुखी मैंने देखा दवा वा ले लो जी सुनता ही नहीं तो बहुत दुखी इनके खाते के मारे आज जी मुआ बैठे जी मुआ का करते बैठे तब तुम हिया का दबा ले चलो जल्दी चलो जल्दी आई जी अब ये क्या है आज आदमी तो बहुत पुराना आज हुआ बैठे जो करे ये हुआ जी कैसे पहुंच गया मता ने बहुत परेशान है यार बताओ तो हिया का करते बैठे ना हम जी दबा वाली अरे तुम्हें अपने जो खाते मार तुम्हें ये चलो जल्दी खाते की दबा ले चलो तुम्हें रोज सुनाई कथा भाई आदमी ये तो देख के हैं बताओ हम बताए इनके खांसी के मारे बहुत परेशानी अब इन्हें डॉक्टर पे ले जाइए दवा सीधे लिवाई जाइए दवाई नहीं लिवाई आज ये कलेक्टर बका करते जो आदमी बहुत परेशान जो आदमी करैया का आई गो का हिया का करते भाई उतारो जल्दी दवा पहले ले चलो पहले डॉक्टर पे लिवाई चली जल्दी चलो उतारो जल्दी उन्हें परेशान करके अड्डा बता बहुत दुखी तुम से जल्दी चलो जल्दी निकालो वहां जल्दी निकालो जल्दी खांसी बहुत हुआ खांसी बहुत हुआ चलो दबा ले चलो जल्दी पहले फिर बाद में कुछ तुम्हारा संग आई भाई बेकार है हां पहली भाई दे चलो फिर बाद में कुछ काम हुई चलो वो कहां आई तब वो भाई से जाते हैं जो आदमी हम बहुत परेशान है खांसी से नहीं आज हुआ सब गेहूं तोरे था गेहूं मुझे कैसे हुआ पहुंच गया जाए आज वो आदमी से गेहूं ना हमारा तुम हिया पर का चलो जल्दी उठो नो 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 चलो चलो जल्दी